हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो भाइयों अभी फ़िलहाल का टाइम हो गया है 10:15। खाना वगैरह खा लिया है, अभी नहाए धोए नहीं है। और कल ये देख लो टायर बदलवाने के लिए नहीं गए थे, आज गए हैं अपना बदलवाने के लिए। तो आज ये देख लो इसके 5 नट है, 500 खोल दिए। और इसमें भी ये देख लो डिस्प्लेट आती है, शायद वही होगी या फिर मैं गलत होऊंगा। तो ये देख लो शायद ये डिस्प्लेट हो सकती है, मेरे को कन्फर्म नहीं है। और ये 5 इसके नट आते हैं और ये जैक लगा रखा, नीचे पत्थर लगा रखा है क्योंकि थोड़ी सी ये कम पड़ रहा था। ये जैक मतलब थोड़ा सा नीचे था और नहीं खुल रहा था, तो इतना ये छोड़ा है, नीचे पत्थर लगा दिया और अपना टायर खोल के और पंचर लगवाने के लिए ले गए हैं भाई अपनी बाइक पे। ये 2 बाइक है, ये बाइक ले आए थे ठीक करवा के। इसकी भी इसके बाद चला के देख ली थी, इसकी वीडियो वगैरह नहीं बनाई, मैं कहीं पे चला गया था। देख लो अब ये लाइट वगैरह इंडिकेटर वगैरह देख लो, पीछे से इंडिकेटर भी सारी कुछ चीज़ डन हो गई है, हॉर्न वगैरह बजने लगा, सब भी अंदर रखी है। और ये सेल्फ है इसके, ये भी काम करने लग गई। बैटरी का काम था वो दिया करवा, तो अभी अपना काम ठीक हो गया। और ये देख लो गाड़ी आगे से कैसी लगती है बिना टायर वगैरह के, देख लो कैसी लगती है। तो अभी आएंगे तब वापस इसके टायर वगैरह चढ़ाएंगे। तो एक बार थंबनेल ले लिया मैंने। और ये अपनी बाइक भी ठीक हो गई, पर वो दूसरी लेके गए हैं स्प्लेंडर, इनके पास 2 बाइक हैं तो वो लेके गए हैं दूसरी। और जो इसके जो पीछे था वो इसका ही खोल दिया है ऊपर, और ऊपर बांध दिया है क्योंकि इसमें थोड़ी सी बदबू हो रही थी, तो अब वो निकल जाएगी। और इसको ये ऊपर बांध दिया है बढ़िया तरीके से। और इसमें एक प्रॉब्लम और थी, कल मैं आपको बताने भूल गए। देख लो इसमें टोटल 5 नट आते, पर ये एक यहाँ से टूटा हुआ है। ये तो अपने कभी मार्केट जाएगी, बाज़ार जाएगी तभी होगा, ये यहीं पे नहीं होगा। और ये पंचर तो अपना यहीं पे लग जाएगा, जो पेट्रोल पंप है ना उससे पीछे ही एक दुकान है, वहाँ पर लग जाएगा। 150-80 रुपये तक लगेगा शायद। ट्यूबलेस टायर नहीं, इसमें ट्यूब वाले टायर हैं लगभग। कल भाई बता रहा था वो, उसको पता नहीं था, तो शायद ट्यूबलेस नहीं है इसमें। तो अभी आ जाते हैं, उनका वेट करते हैं, लगाएंगे तब आपको दिखाते हैं फटाफट। तो भाइयों अभी फ़िलहाल अपना टायर आ गया है, ये देख लो। और अपने ये अंकल लगा रहे हैं, ये नीचे रोड से उठा के और लगा दिया है। अब ये देख लो नट टाइट कर देते हैं इसके फटाफट। 5 नट है इसमें, 5 तो ठीक है। तो पहले सारे नट डाल देते हैं, हल्के हल्के टाइट करने होते हैं, तो हल्के हल्के टाइट अपनी करती है। और अब इस पन्ना बोलते हैं इसको, जिससे नट टाइट करते हैं। तो ये देख लो टायर थोड़ा अपना फ्री घूम रहा है, तो ये जैक पर से गाड़ी उतारनी पड़ेगी अपनी। तो उधर साइड चल के जैक को खोलते हैं, देख लो वो लग रहा ये टायर फ्री मार रहा है। तो अब एक बार उधर चलते हैं, फिर ये देख लो जैक को अपना खोलने लग गए। ऐसे इसमें 6 होते हैं और इस रोड को लगा के फिर ऐसे घुमाना पड़ता है। अब देख लो धीरे धीरे अपनी गाड़ी नीचे आने लग रही है, ये देख लो ऐसे अपना धीरे धीरे नीचे आता है। और देख लो उधर, तो उधर से देख लो अपनी गाड़ी थोड़ी थोड़ी नीचे आने लग गई है, ऐसे ही पूरी आ जाएगी नीचे। तो भाई अपने पिकअप लेके जा चुके हैं अंकल, अभी फार्म पे लेके जाएंगे। टायर पंचर था, ट्यूबलेस टायर नहीं है, ट्यूब वाले टायर हैं और लगा दिया है। तो अभी लेके गए फार्म पे, अभी बस कल लेके आएंगे। अब तभी भी अंडे कंप्लीट हो जाएंगे तभी इसको लेके आएंगे, वरना अपने फार्म पे खड़ी रहेगी है। उधर के गई है, वो देख लो वो गई उधर से, और अब सामने से इधर से दिखेगी अपने को। 1 मिनट रुक जाओ, आने देते, उधर से मोड़ के लेके आएंगे, इस रास्ते से जाएंगे। तो मैंने जूम कर देता हूँ, हाँ लेके आ रहे हैं, ये देख लो वो गई। तो अभी इधर के रास्ता है फार्म पे जाने का, तो अभी इधर से ले जाएंगे और फिर कभी लेके आएंगे। तो मैंने वैसे चलाई नहीं है, फिर कभी चलाएंगे, अभी लेट हो रहे थे तो अभी फटाफट गए।
तो अब हम भी अपना रेस्ट कर देते हैं। तो भाई अभी फ़िलहाल नहा धो करके रेडी हो गए हैं और आपको एक छोटी सी जानवर दिखाता हूँ। ये आपको दिखाई दे रहे होंगे फ़ोन में, ये देख लो। हाँ ये घूम रहे, ये रे, ये आपको जो मिट्टी के ऊपर मकोड़े चढ़ते हैं ना, वे नहीं है, उनके दूसरे हैं, उन्हीं का ही भाग है। मतलब ये दूसरी प्रकार के हैं, दूसरी जाति है। इनको फौजी मकोड़े बोलते हैं। देख लो कितनी स्पीड से भाग रहे हैं, देख लो बहुत स्पीड से भागते हैं ये। और अभी अपना धान गेहूँ वगैरह कटने का टाइम है, तो इसी टाइम में आते हैं। ये देख लो काफ़ी सारे हैं इधर। ये तो वैसे तो आपको दिखाई नहीं देंगे, हाँ आप देख रहे होंगे, बहुत तेज़ भागते हैं ये। इनको फौजी मकोड़े कहते हैं। और ये इसी टाइम पे आते हैं, बहुत सारे हैं इस रास्ते पे। देख लो पूरे रास्ते पे हो रहे हैं ये। वैसे तो दिखाई नहीं देते, पर इनके पास जाके जूम करना पड़ता है क्योंकि थोड़े ये छोटे हैं ना। ये आपको दिख रहे होंगे, ये देख लो, ये इनको फौजी मकोड़ा बोलते हैं। और एक जो नॉर्मल वो घरों में मिट्टी के ऊपर आ जाते हैं, वो तो नॉर्मल हैं, और ये अलग हैं अपने। तो भाइयों अभी फ़िलहाल अपना घर पे जो टाइम पास हो नहीं रहा, तो अपनी बाइक लेते हैं जो ये खड़ी, तो और फटाफट चलते हैं अपने खेतों की साइड। जो अपने भाई रहते हैं वहाँ पर थोड़ी देर टाइम पास करके आते हैं। तो अभी चलते हैं फटाफट। बाइक तो एकदम साफ खड़ी है अपनी, साफ भी नहीं करनी इसको, तो लेके फटाफट चलते हैं अपने। तो भाई अभी फ़िलहाल का टाइम हो गया है 5:55 और अभी सो के उठा हूँ जस्ट। और खेत में से आते अपना सो गए थे। खेत में से आया था 4 बजे, 1-2 बजे गए थे, उन्होंने आने नहीं दिया, फिर बैठ गए वहीं पे अपना खेलने लग गए। तो अभी आते फिर मैं सो गया था, तो अभी उठा हूँ। तो अभी अपना फिर से ग्राउंड में चलते हैं खेलने के लिए। अभी आपको सीधा शाम को मिलते हैं। तो भाई अभी फ़िलहाल शाम हो गई है और शाम के बज चुके हैं 8। तो अभी खाना वगैरह खा लेते हैं, इस व्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड। आई होप आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा तो आप लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। आकाश यादव व्लॉग्स अपनी आईडी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।